बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय डियर फ्रेंड्स। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज की वीडियो हमारी खुश खांसी पर है। बहुत ज़्यादा मेडिसिन लेने और सिरप पीने के बाद भी आपकी खांसी ख़त्म नहीं हो रही, तो आज मैं आपको बहुत ही नेचुरल हर्बल टिप्स बताऊंगी। इनके इस्तेमाल से इंशाल्लाह ताला आपकी जो खांसी का मसला था वो ख़त्म हो जाएगा और दोबारा आपको खांसी नहीं होगी। तो अपने किचन की ही मौजूदा चीज़ों से हम आज आपको सारी टिप्स बताएंगे। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो को। टिप नंबर 1 में आपने क्या करना है कि 1 चम्मच शहद लेना है और उसमें 6 या 7 दाने काली मिर्च के पीस कर उसमें शहद में मिला लें और 1 चम्मच सुबह और 1 चम्मच शाम को खाएं। तो इंशाल्लाह ताला खांसी में सुकून मिलेगा और इससे दोबारा खांसी नहीं होगी। खुश्क धनिया, चीनी, छोटी इलायची, इन तीनों चीज़ों को आपने हम वज़न लेना है। हम वज़न लेने के बाद इसको ग्राइंड करके इसकी फक्की बना लें। दिन में 3 बार 1-1 चम्मच आप इसको खा लें। इंशाल्लाह ताला ये खांसी के लिए लाजवाब नुस्खा है। नंबर 3 में आपने क्या करना है कि 1 या 2 प्याज लेकर आग पर भून लें। जब उसका बैरूनी छिलका जल जाए तो आपने उस छिलके को उतार लेना है और प्याज का जो अंदरूनी हिस्सा है उसको खूब रगड़ना है। फिर प्याज और शहद को मिलाकर 1 चम्मच सुबह और 1 चम्मच शाम को खा लेना है। तो इंशाल्लाह ताला आपको पहली खुराक में इसका असर मिलेगा, आपको बहुत शिफा मिलेगी। अपनी फ्रेंड्स, अपनी फैमिली में जिसके साथ भी ये मसला है उनके साथ ज़रूर शेयर करें और अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दें कि मेरी आज की ये आपको हर्बल टिप्स कैसी लगी। अच्छी लगी तो इसको लाइक भी कीजिए और शेयर भी। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।